मैं थोड़ा देखा मैंने कि कोई इशू तो नहीं है, कोई गड़बड़ी तो नहीं है, कहीं से आए ऑयल लीकेज तो नहीं हो रहा, टायरों में हवा है कि नहीं। कुछ देर चलने के बाद ये सब चीज़ें आप लोग इसमें ज़रूर देखें कि कहीं जा रहे हो तो थोड़ा सा नॉलेज हो जाएगी। उसको खड़े होकर देखना अपन को कुछ दिक्कत तो नहीं हो रही। और मैंने मशीन थोड़ी इसलिए खड़ी कर दी क्योंकि इसका जो टेम्परेचर है वो कुछ ज़्यादा बता रहा था, तो इसीलिए मैंने थोड़ी सी मशीन खड़ी कर दी है। ये देख सकते हो आपने। अभी ये ठीक होगी ना।